हेलो दोस्तों, खड़तल पे आप सबका स्वागत है। और आज हम आपके सामने फिर से एक न्यू प्रोडक्ट लेके आए कि जो कि क्रोन कंपनी ने बनाया हुआ है और इसका नाम है बिग बैग। और बिग बैग का इतना अच्छा सटीक काम है, क्योंकि हम इंडिया में आप जानते हो पशुपालन के लिए हम लोग इस तरह से घास को काट लेते हैं और बाद में स्टोर कर लेते हैं। तो क्या होता है, इस तरह से पशुओं को खाने में काफ़ी दिक्कतें आती है। इसलिए अभी यूएस की कंपनी ने एक प्रोडक्ट लॉन्च किया हुआ है जिसका नाम है बिग बैग। और तो बिग बैग इस ऐसा का मतलब इसकी बात हम जो अगर करें तो इसकी बात में इतना सटीक काम करता है दोस्तों, जैसे कि आप अभी देख पा रहे हैं। इतने छोटे छोटे बैग्स में पैक किए जाते हैं और वायरिंग्स लेके इसको इस तरह से काटा जाता है। और इसका प्रोडक्ट्स 3 प्रोडक्ट्स इसका है अलग अलग प्राइस में और अलग अलग मॉडल्स पे अवेलेबल है। तो दोस्तों, अभी इस प्रोडक्ट के बारे में अगर हमें जो बात करना है तो अभी ये गुजरात में भी अवेलेबल दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी सूरत शहर में भी इसको 1.5 साल पहले ख़रीदा गया है और ये वीडियो वहाँ का है। तो आप देख पा रहे हैं इसका काम किस तरह का है और इसके अंदर क्या टेक्नोलॉजी फिटिंग्स की गई है, वो आपको पूरी तरह से इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो ये वीडियो पूरा देखिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो आपको आगे दिखाते हैं।